બેમાન દર્દી માટે કોઈ ખાસ સુવિધા ઉપલબ્ધ ન હોવાનું સામે આવ્યું લિંબાયતમાં રહેમાન નામની એક વ્યક્તિએ છાતીમાં દુખાવાની ફરિયાદ કરતા તેમને તાત્કાલિક સારવારની જરૂર પડી હતી જોકે ફર ઘટના સ્થળે પહોંચીને सुविधा न हो मुश्किल सर्जाई थी दर्दी ने समयसर हॉस्पिटल पहुंचाड़ मुश्किल पड़ी पांसठ वर्षीय रहम भाई ने समय ले था चालू है सर मेरा नाम कादिर शेख है मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ ये आप देख रहे हो लिंबायत कमेटी खाड़ी विस्तार है और यहाँ पर कम से कम दस हजार से ज्यादा परिवार जो है पानी में डूबे हुए हैं पांच से छह फुट के ऊपर यहाँ पर पानी और पिछले अड़तालीस कलाक से यहाँ पानी भरा हुआ है सर प्रशासन द्वारा तो अभी तक अड़तालीस कलाक में हमको कोई भी मदद नहीं मिली है लोगों तक खाने पीने की सुविधा नहीं है और कोई भी जात का हमको यहाँ पर सुविधा जो एक नैतिकता जो भी सुविधा मिलनी चाहिए वो सुविधा अभी तक सूरत महानगर पालिका की तरफ से हमको नहीं मिली है सर कितने लोग फे हुए और कितना फुट पानी है मैंने बताया आपको के दस हजार से ज्यादा परिवार यहाँ पर फंसे हुए और पांच फुट से ज्यादा पानी फिलहाल अंदर है सर जो जो है, क्या हालत है एक पेशेंट जो फुलवाड़ी विस्तार है सर तीन नंबर गली में वहाँ पे एक पेशेंट जो सीनियर सिटीजन है वो काफी सीरियस पोजिशन में है। उनको लाने के लिए पिछले आधे घंटे से हमने फोन कर रहे हैं और प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं लेकिन अभी तक हमको एक बोट की सुविधा भी यहाँ पर तात्कालिक नहीं मिली है फायर ब्रिगेड के मानसों ने हाथ में स्ट्रेचर लेकर पैदल चलकर अंदर गए और पेशेंट को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं इतना जाने का टाइम और आने के टाइम में अगर पेशेंट सीरियस है और उसको कुछ हो जाता है तो इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी सर ખુબજ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યુઝ ઓટી ટી પ્લેટફોર્મ અને વેગા સિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ